Assalamu alaikum and very warm good morning to all my lovely students of class first. Welcome to class first EVS. Student, today I am going to give you the explanation of chapter number 13, the animal kingdom. This is a CW work, okay student? So if still you have not written, if any confusion is there, so you can see from here and you can write it, okay? So if you have written the CW notes, so you can open your CW and you can see in that. So if any spelling mistake is there or if anything you have not written, so you can write it. Okay, students. So open your CWs and you can write if anything is not written. So first is learning words. Now first one is jungle. Number 2 pets. Number 3 feed. Number 4 veterinarian. Number 5 insects. Number 6 ostrich. Number 7 common. And number 8 is intervals. Now jungle you all know. jungle हम किसको बोलते हैं? यहाँ पे हमें वाइल्ड एनिमल्स रहते हैं उनको जंगल बोलते हैं. पेट्स जिनको हम अपने घर पे रखते हैं पालते हैं जिन जानवरों को उनको हम पेट्स बोलते हैं. फीड मतलब किसी को भी खाना देना खिलाना उसको फीड बोलते हैं. वेटनेरियन जो एनिमल्स के डॉक्टर होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? दे आर कॉल्ड द वेटनेरियन. इंसेक्ट्स जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं ना जिनको आप जीवाणु बोलते हो वो इंसेक्ट्स होते हैं उनको इंसेक्ट्स बोलते हैं. ऑस्ट्रिच. ऑस्ट्रिच इज़ अ फ्लाईलेस बर्ड जो कि बर्ड तो है और वो बहुत तेज़ दौड़ती है ज़मीन पे पर वो उड़ नहीं सकती. कॉमन मीन्स जो चीज़ सब में सेम होती है उसको हम कॉमन बोलते हैं. एंड इंटरवल्स मतलब किसी भी दो कामों के बीच में जो गैप होता है ना उसको हम इंटरवल्स बोलते हैं. ओके स्टूडेंट, सो होप यू आपने ये सब लिखा हुआ होगा. नहीं लिखा है तो आप लिख सकते हो. ओके, नाउ फिल इन द ब्लैंक्स. फर्स्ट वन इज एनिमल्स लिव बोथ ऑन डैश एंड इन डैश. तो एनिमल्स कहाँ कहाँ रहते हैं? लैंड में भी रहते हैं और वाटर में भी रहते हैं. लैंड मतलब ज़मीन और वाटर मतलब पानी. तो एनिमल्स जो होते हैं वो दोनों लैंड और वाटर दोनों में रहते हैं. एंड लैंड एनिमल्स कौन कौन से होते हैं आपको मालूम है ना? लॉयन है, टाइगर है, जिराफ है, एलिफेंट है. ये सब कौन सा एनिमल्स है? दीज आर लैंड एनिमल. और वाटर एनिमल्स कौन कौन से? फिश है, ऑक्टोपस है, वेल है, टॉर्टोइज है. ये सारे एनिमल्स कौन कौन से हैं? ये दे आर लिविंग इन द वाटर. दीज आर वाटर एनिमल्स. नंबर 2 डैश इज अ वाटर एनिमल. कौन सा एनिमल है जो वाटर में रहता है? आई हैव रिटन फिश. मैंने फिश लिखा है. आप कुछ भी लिख सकते हो. आप ऑक्टोपस लिख सकते हो, वेल लिख सकते हो, टॉर्टोइज लिख सकते हो, फ्रॉग लिख सकते हो. दीज आर ऑल आर फिश वाटर एनिमल्स. थर्ड वन इज इंसेक्ट्स आर डैश इन साइज. अब जो इंसेक्ट्स होते हैं जो जीवाणु होते हैं जिनको आप जीवाणु बोलते हो ना वो उनका साइज कैसा होता है? स्मॉल. स्मॉल मीन्स छोटा होता है, वो छोटे होते हैं साइज में. नंबर 4 द ऑस्ट्रिच इज द लार्जेस्ट बर्ड. ऑस्ट्रिच जो फ्लाईलेस बर्ड होती है ना, अभी मैंने आपको बताया था कि ऑस्ट्रिच कौन सी बर्ड है? फ्लाईलेस बर्ड है. तो वो कैसी होती है? लार्जेस्ट मतलब वो सबसे बड़ी बर्ड है. वो सबसे बड़ी चिड़िया है जो फ्लाई नहीं कर सकती और ज़मीन पे बहुत तेज दौड़ती है. नंबर 5 काउस, गोट, डियर ईट ग्रास एंड लीव्स. अभी काउस मीन्स गाय, बकरी और हिरण ये जो हैं वो तीनों क्या खाते हैं? दे आर ईटिंग ग्रास एंड लीव्स. मतलब जो हरी हरी घास होती है ना ज़मीन के ऊपर वो खाते हैं या फिर पेड़ों में जो पत्तियाँ होती हैं ना लीव्स होती हैं उसको खाते हैं. ओके स्टूडेंट्स, सो यू गॉट इट. होप यू ऑल हैव रिटन दिस. इफ यू हैव नॉट रिटन सो यू कैन write it. Okay, now see the next one. Match the following. Now what is there in the match the following? First one is pet animal. Number 2 wild animal. Number 3 water animal. Number 4 bird. Number 5 insect. Now the in front in B option there is peacock, whale, dog, cockroach, tiger. Now which is a pet animal? Pet animal is dog. So we will match number 1 with C. Wild animal is tiger. So number 2 will be matched with E. Water animal number 3. So it will match with the B. But which is a water animal? Whale. बहुत बड़ी जो fish होती है ना आपने देखा होगा तो वो उसको whale को क्या बोला जाता है? Water animal. Now the bird. Which is a bird? Fourth one will match with the A. That is peacock. Bird है. Peacock जो है मोर जो है वो bird है. इंसेक्ट. इंसेक्ट आपको मैंने बताया जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं. सो कॉकरोच. कॉकरोच आपको मालूम है ना छोटे छोटे भी होते हैं थोड़ा बड़े भी होते हैं पर वो उसको हम इंसेक्ट ही बोलते हैं. सो नंबर 1 विल बी गोइंग टू मैच विथ सी.
number 2 with E, number 3 with B, number 4 with A, and number 5 with D. Okay students, now see the next one. Give 2 examples of each. आपको कोई भी 2 examples देने हैं इनमें से. लैंड एनिमल्स, काउ एंड एलिफेंट. मैंने क्या लिखा? लैंड एनिमल्स मीन्स जमीन में रहने वाले जो जानवर होते हैं उनको लैंड एनिमल्स बोलते हैं. तो मैंने क्या लिखा है? काउ एंड एलिफेंट. आप कुछ भी लिख सकते हो, आप लॉयन लिख सकते हो, टाइगर लिख सकते हो, जिराफ लिख सकते हो, बियर लिख सकते हो, डियर लिख सकते हो, एनीथिंग जो आपको पता है, जो आप इजीली लिख सकते हो करेक्ट स्पेलिंग के साथ में, वो आपको लिखना है. नाउ वाटर एनिमल्स, फिश एंड ऑक्टोपस. आप इसमें भी आपको जो आता है आप उसको लिख सकते हो. ओके स्टूडेंट, पर आपको वाटर एनिमल्स, जो पानी में एनिमल्स रहते हैं उनके ही नाम आपको लिखने हैं. नाउ बर्ड्स आई हैव रिटन स्पैरो एंड पैरेट. आप पिजन लिख सकते हो, क्रो लिख सकते हो, कुकू लिख सकते हो. देन अदर नेम विच यू नो, आपको जो अलग और कोई भी नाम पता है बर्ड्स के, आप उनके नाम उसमें लिख सकते हो. ओके स्टूडेंट, नाउ इंसेक्ट्स में मैंने हाउस फ्लाई एंड एंट लिखा है. आप मॉस्किटो लिख सकते हो, आप कॉकरोच भी लिख सकते हो, आप बिटली लिख सकते हो. मैनी फ्लाइज आर देयर, मैनी इंसेक्ट्स आर देयर, सो यू कैन राइट द नेम ऑफ एनी इंसेक्ट्स. ओके स्टूडेंट, आपको समझ में आया? आप लैंड एनिमल, वाटर एनिमल, बर्ड्स, इंसेक्ट्स, इनमें से आपको कोई दूसरे नाम भी पता है तो आप वो भी लिख सकते हो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा तो. ओके, सो होप यू ऑल हैव अंडरस्टैंड. आपको समझ में आ गया है स्टूडेंट्स. अगेन आई एम रिपीटिंग, अगर आपने अभी भी इसको लिखा नहीं है तो आप अपने CW को ओपन करके और उसमें इसको देख के लिख सकते हो. दिस इज़ फॉर योर, ये आपके एग्ज़ाम में ये चैप्टर आने वाला है, इसीलिए आपको इसका CW का मैं रिकैपुलेशन दे रही हूँ, और आपको इसको CW में नहीं कंप्लीट किया है तो लिख लेना है. ओके, नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज राइट ट्रू एंड फॉल्स. ट्रू और फॉल्स आपको पता है ना, राइट एंड रॉन्ग. नंबर 1 इज एनिमल्स लिव ऑन इन बोथ लैंड एंड इन वाटर. अभी जो एनिमल्स होते हैं, जानवर होते हैं, वो दोनों जगह रहते हैं, लैंड में भी रहते हैं और वाटर में भी, मतलब ज़मीन में भी रहते हैं और पानी में भी रहते हैं. सो इट इज़ करेक्ट आंसर, सो यू विल राइट इट ट्रू. नंबर 2, वी शुड नॉट टेक केयर ऑफ आवर पेट्स. क्या ये करेक्ट आंसर है कि हमें, जो हम पेट्स रखते हैं, जो हम अपने जानवरों को अपने घर में पालते हैं, हमें उनकी देखभाल नहीं करना चाहिए? तो क्या ये करेक्ट आंसर है? नो, दैट इज अ रॉन्ग आंसर, सो यू विल राइट इट फॉल्स. नाउ द थर्ड वन इज ऑस्ट्रिच इज द लार्जेस्ट बर्ड. ऑस्ट्रिच जो है वो बहुत बड़ी बर्ड है. यस, इट इज अ करेक्ट आंसर, सो वी विल राइट इट ट्रू. नंबर 4, इंसेक्ट्स आर लार्ज इन साइज. अभी जो इंसेक्ट्स होते हैं, छोटे छोटे जो कीड़े होते हैं, उनका जो साइज होता है वो बड़ा होता है. वो लार्ज होते हैं क्या साइज में? नो, दे आर स्मॉल इन साइज, वो छोटे होते हैं. सो दिस इज अ रॉन्ग आंसर, सो वी विल राइट इट फॉल्स. नाउ नंबर 5, some animals like bear and crows eat both plants and animals. अभी कुछ एनिमल्स होते हैं वो, जैसे कि बियर है, क्रो है, तो ये दोनों चीज़ खाते हैं, प्लांट्स भी खाते हैं और एनिमल्स भी खाते हैं. तो इज इट अ करेक्ट आंसर? यस, इट इज़ अ करेक्ट आंसर. अभी मैंने रिकैपुलेशन किया था इस चैप्टर का, तो मैंने आपको इसके पिक्चर्स भी दिखाए थे ना, कि क्रो है, बियर है, ये ऐसे एनिमल्स हैं जो कि दूसरे जानवर को भी खाते हैं, मतलब दूसरे जानवर का फ्लैश भी खाते हैं, और वो प्लांट्स भी खाते हैं, मतलब पत्तियाँ होती हैं, कुछ सब्जियाँ होती हैं, वेजिटेबल्स होते हैं, वो सब भी वो खाते हैं. ओके स्टूडेंट, सो होप यू ऑल हैव रिटन इट. आपने इसको लिखा ही हुआ होगा. अगेन आई एम रिपीटिंग, नहीं लिखा है तो आप इसको लिख लो बेटा. ओके, नाउ वी विल डू द आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. क्वेश्चन आंसर्स है, इसमें अगर आपने कोई मिस्टेक की है या कोई भी क्वेश्चन आंसर आपने नहीं लिखा है बेटा, तो आप इसको लिख लो. ओके, नाउ व्हाट आर इंसेक्ट्स? Insects are small in size and most of them have legs and wings, for example, housefly and ant. Now what are insects? Insects क्या हैं? Insects हम किसको बोलते हैं? जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं ना, उनको हम insects बोलते हैं. तो insects are small in size. आपको मैंने पहले भी बताया कि insects क्या होते हैं साइज में, मतलब उनका जो साइज होता है ना वो बहुत छोटा होता है. They are small and most of them, मतलब जितने भी insects होते हैं ना, उन सब इंसेक्ट्स के पास में क्या होते हैं? हैव लेग्स एंड विंग्स, मतलब उनके पैर होते हैं और उनके पंख होते हैं. उनके पास लेग्स होते हैं और विंग्स होते हैं. आपने देखा है ना,
कॉकरोच देखो, कभी आपको आपके घर में दिखता है, या आप मॉस्किटो देखो, मच्छर देखो, वो बहुत छोटा होता है पर उसके लेग्स होते हैं ना, उसके पैर भी होते हैं और उसके पंख भी होते हैं, जैसे ही आप उसको मारने जाते हो वो तुरंत उड़ जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हाउस फ्लाई एंड एंट। हाउस फ्लाई और एंट उसका एग्जाम्पल है। आप एग्जाम्पल में मॉस्किटो लिख सकते हो, बेटली लिख सकते हो, आप कोई और आपको एग्जाम्पल पता हो तो आप उसको लिख सकते हो। नाउ नेम द बर्ड्स विच कैन नॉट फ्लाई। आपको उन बर्ड्स के नाम देने हैं जो उड़ नहीं सकती हैं। ओके स्टूडेंट, सो फर्स्ट वन इज ऑस्ट्रिच, पेंगुइन एंड कीवी आर बर्ड्स दैट कैन नॉट फ्लाई। ऑस्ट्रिच की स्पेलिंग आप देख लो, मैं आपको बोल रही हूँ, अगर आपने रॉन्ग लिखी हुई है, सही नहीं लिखी है, तो आप इसको लिख सकते हो OSTRICH ऑस्ट्रिच, PENGUIN penguin, KIWI kiwi। ऑस्ट्रिच, पेंगुइन एंड कीवी आर बर्ड्स दैट कैन नॉट फ्लाई। ये बर्ड्स हैं जो फ्लाई नहीं कर सकती हैं, पर इनको हम बर्ड्स ही बोलते हैं, और ये ज़मीन में चल सकती हैं पर उड़ नहीं सकती हैं। ओके, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज हु इज़ वेटनेरियन। वेटनेरियन किसको बोला जाता है? जैसे अभी हम बीमार होते हैं, हमारा ट्रीटमेंट करने के लिए डॉक्टर्स होते हैं ना, वो हमें ट्रीट करते हैं, तो वो ह्यूमन बींग्स के डॉक्टर कहलाते हैं। अब वेटनेरियन जो होता है वो एनिमल्स का डॉक्टर होता है। जो एनिमल्स होते हैं ना, उनको जो ट्रीटमेंट देते हैं, उस डॉक्टर को क्या बोला जाता है? वेटनेरियन। अ डॉक्टर हु ट्रीट्स सिक एनिमल्स इज कॉल्ड वेटनेरियन। जो डॉक्टर जानवरों को, जो बीमार जानवर होते हैं, उनका जो ट्रीटमेंट करता है, उसको हम वेटनेरियन बोलते हैं। शॉर्ट फॉर्म में उनको वेट भी बोला जाता है। ओके स्टूडेंट, नाउ यू आर थिंकिंग कि जानवरों को डॉक्टर की क्या ज़रूरत है? नो बेटा, दे आर ऑल्सो लिविंग बींग्स। वो लिविंग बींग्स हैं। एनिमल्स जो हैं वो लिविंग बींग्स हैं, वो भी बीमार हो जाते हैं, उनको भी, पर वो हमें बता नहीं सकते हैं। पर जब हम उनको उनके डॉक्टर वेटनेरियन के पास लेके जाएंगे ना, तो वो उसको ट्रीटमेंट करके हमें बता सकता है कि इसको क्या प्रॉब्लम है। ओके, नाउ द क्वेश्चन नंबर 4 इज विच एनिमल्स लिव बोथ ऑन लैंड एंड इन वाटर। कौन सा एनिमल्स हैं जो कि लैंड और वाटर दोनों पे रहते हैं? आपको उन एनिमल्स के नाम बताने हैं जो ज़मीन में भी रहते हैं और पानी में भी रहते हैं। ऐसा नहीं है आपको अलग अलग नहीं लिखना है कि लैंड में कौन सा रहता है और वाटर में कौन सा रहता है, नहीं। आपको ये क्वेश्चन आप अच्छी तरीके से समझ लो। विच एनिमल्स लिव बोथ ऑन लैंड एंड इन वाटर, मतलब आपको उस एनिमल का नाम लिखना है जो कि पानी में भी रहता है और ज़मीन में भी रहता है, उनके आपको नाम लिखना है। ओके, एनिमल्स लाइक क्रोकोडाइल। अब क्रोकोडाइल आपको मालूम है ना, मगरमच्छ को बोलते हैं। तो मगरमच्छ क्या है? पानी में भी रहता है और ज़मीन पे भी रहता है। ठीक है, वो ज़मीन पे भी चल सकता है और पानी के अंदर भी रहता है। टॉर्टॉइस, टॉर्टॉइस आपको मालूम है, कछुआ बोलते हैं उसको हिंदी में। तो टॉर्टॉइस पानी में भी रहता है और ज़मीन में भी रहता है, मतलब वो दोनों जगह सर्वाइव कर सकता है। लैंड के ऊपर भी चल सकता है और पानी के अंदर भी रह सकता है। एंड फ्रॉग्स, फ्रॉग्स मतलब आपको मेढक पता है ना, आप उसको डेढ़की बोलते हो, डेढ़की गुजराती में बोलते हैं, हिंदी में उसको क्या बोला जाता है स्टूडेंट? दिस इज अ फ्रॉग्स। तो मेढक, उसको हिंदी में मेढक बोलते हैं, इंग्लिश में फ्रॉग्स बोलते हैं। ओके, तो मेढक क्या होता है? पानी में भी रहता है और ज़मीन में भी रहता है। आपने देखा ना, कई बारिश का मौसम आता है तो मेढक सब बाहर आ जाते हैं, तो वो पानी में भी चलते रहते हैं और ज़मीन में भी रहते हैं। कई बार हमने उनको दीवारों पे भी चढ़ते हुए देखा है। ओके स्टूडेंट, सो एनिमल्स लाइक क्रोकोडाइल, tortoise and frogs that can live both on land and water. Okay student, so this was the end of the CW recapitulation of chapter number 13, that is animal kingdom. आपको मैंने सब चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन की है। इस चैप्टर में से कोई भी क्वेश्चन आंसर्स या कोई भी ट्रू फॉल्स फिल इन द ब्लैंक्स कुछ भी आता है तब आप इजीली उसको लिख सकते हो। ओके स्टूडेंट, अगर आपने, मैं आपको फिर से वापस रिपीट कर रही हूँ, आई एम अगेन रिमाइंडिंग यू that students still you have not completed the CW work, so please complete it, because you are how you will run for your exam, because these all chapters are going to come in your exam, and if you complete your CW then it will be very helpful to you when at the time of preparation of term 2. Hope students you are preparing for your term 2 exam. आप सब term 2 exam की तैयारी आपने शुरू कर दी होगी, and you all have did the PT2 exam very nicely, very good. I appreciate all the children of class first. आप सब ने बहुत अच्छे से पेपर्स लिखे। होप
in the term 2 exam, you will also write the paper in this way only. Okay, student. Up till then, take care of your health. Stay at home. To watch the videos and complete your CWs. Start preparing for your term 2 exam. Okay. Thank you. Allah Hafiz. Have a nice day.